दोस्तों, ऐसा मोबाइल स्टैंड आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। ये दादी जी इस लोकी पर मोबाइल को रखकर फिल्म देख रही होती है। तभी वहां पर ये लड़की आती है और इस दादी का मजाक उड़ाने लगती है और उस लौकी को लेकर चली जाती है, जिससे ये दादी जी बहुत उदास हो जाती है। ये दादाजी पीछे खड़े सारे कारनामा देख रहे होते हैं और इस दादी जी के लिए एक शानदार मोबाइल स्टैंड बनाने लगते हैं। सबसे पहले ये दादाजी एक लकड़ी के टुकड़े को लेते हैं और उसे पर मोबाइल स्टैंड का चित्र पार कर उसे उसी आकार में काटने लगते हैं। ये बस पूरा ही हो गया है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा तो बहुत दुखी रहता है, पैसे की कमी है, फिक्र मत कर, बाबा ने तेरी सुन ले पुकार। बस इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय श्री राम लिख दे। रात तक खुशखबरी मिलेगी। दोस्तों, लास्ट में ये दादाजी एक शानदार मोबाइल स्टैंड बनाकर दादी जी को देते हैं तो दादी जी बहुत खुश हो जाती हैं।